मैं हूँ तुम सबका बाप बाल्डो 945 STI। और बेटे थोड़ा तमीज से, मैं हूँ पावरफुल ट्रैक्टर स्वराज 855 FE। अच्छा बेटा, मेरी कंपनी इंडिया की है तो मेरे फैंस कमेंट और शेयर करो, और मेरी भी कंपनी इंडिया की है तो मेरे फैंस लाइक और फॉलो करो। मेरा इंजन 45 HP प्लस 3 सिलेंडर का होता है, और तेरा? अच्छा। बस इतना ही। मेरा इंजन तो उससे ज्यादा 55 HP प्लस 3 सिलेंडर का होता है। मेरा टोटल वजन 2010 किलोग्राम का होता है, और तुम्हारा? मेरा टोटल वजन 2020 किलोग्राम का होता है। मैं तो 6 से 7 लाख रुपए में आ जाता हूँ, और तू? बेटा मैं तो 7 से 8 लाख रुपए